फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है अपने कीबोर्ड का साउंड किस तरह से हम चेंज करेंगे। आपका कीबोर्ड का नॉर्मल साउंड है, लेकिन हम यहाँ पर अपने कीबोर्ड को एक स्मार्ट साउंड कैसे चेंज करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम ओपन करना होगा। फिर यहाँ पर सर्च करेंगे मैक वाइब्स। फिर यहाँ पर आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। फर्स्ट वेबसाइट को ओपन करेंगे, फिर कुछ इस टाइप का आपको इंटरफेस दिखेगा। तो आपको ऊपर में डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे, कर देंगे। फिर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा विंडो, मैक ओएस, लाइनक्स। यहाँ पर तीन टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा लैपटॉप विंडो का है, तो मैं विंडो पे क्लिक करूंगा। तो आप ऊपर देखेंगे यहाँ पर एक फाइल डाउनलोड होने लगा होगा। तो यहाँ पर हमारा फाइल डाउनलोड हो गया है। अब इसको यहाँ पर कट कर देंगे। कट करने के बाद डाउनलोड माई पीसी में जाकर डाउनलोड फोल्डर ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको मैक वाइब सेटअप्स का फाइल दिखेगा। मैंने ऑलरेडी पहले से चेक किया था, इसलिए मेरे को दो दिख रहा है। तो यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद या ओपन करेंगे तो आपको इस टाइप को आपको एक पॉपअप आ जाएगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, इसको मिनिमाइज कर देंगे। तो आपको यहाँ पर एक फाइल इंस्टॉल होने लगेगा। फिर यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है, इस पे फिनिश पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस टाइप का एक टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने यह वॉल्यूम है, कितना इसमें वॉल्यूम रखना है वो आप सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर जिस टाइप का आपको वॉइस चाहिए उस टाइप का आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर हमारा वॉइस सुन सकते हैं। यहाँ पर साउंड सुने होंगे कि हमारे कीबोर्ड का साउंड किस तरह से चेंज हो चुका है। फ्रेंड्स, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। कोई सवाल हो तो कमेंट्स करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।